गुजरात के वडोदरा में उद्योगपति और समाज सेवक डॉक्टर जयेश ठक्कर द्वारा देश के जाने माने उद्योगपति स्वर्गीय रतन टाटा के सम्मान में प्रेरणांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया। देश के जाने माने उद्योगपति रतन टाटा का हाल ही में निधन हुआ है। वे 86 साल के थे। देश के सबसे बड़े बिजनेस ट्रस्ट टाटा सन्स के मानद अध्यक्ष रतन टाटा के जाने पर देश में कभी न पूरी होने वाली कमी आई है। रतन टाटा के नेतृत्व में टाटा ग्रुप ने बड़ी बड़ी उपलब्धियों को छुआ था। उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए गुजरात के वडोदरा के सयाजी नगर गृह में विशेष प्रेरणांजलि समारोह आयोजित किया गया, जिसमें जाने माने उद्योगपति डॉक्टर जयेश ठक्कर द्वारा रतन टाटा को श्रद्धांजलि दी गई। इस मौके पर गुजरात के प्रखर वक्ता जय वसावड़ा ने स्वर्गीय रतन टाटा की जीवन गाथा और उदाहरण लोगों समक्ष पेश करते हुए उन्हें प्रेरणांजलि दी। વડોદરા ના સારા ગરબા આયોજક મિત્રો છે જયેશ ઠક્કર, આરતી ઠક્કર, એમને એવો વિચાર આવ્યો કે ભાઈ રતન તાતા જેમના માટે આખા દેશે ખૂબ ભાવથી અંજલિ આપી, તો એમના માટે એક સરસ કાર્યક્રમ કરીએ। કાર્યક્રમ માત્ર પુષ્પાંજલિ કે શોકાંજલિ એવો ન કરીએ, પણ એમના જીવનમાંથી આપણે શું બોધ લઈ શકીએ એવી પ્રેરણાંજલિનો કરીએ। અને ગરિમાએ મને ફોન કર્યો અને મેં તરત જ હા પાડી, કારણ કે રતન તાતા અને સમગ્ર તાતા લેગસી આખા દેશવાસીઓ માટે આટલું બધું જો કરી છૂટતા હોય તો આપણે પણ થોડુંક એમના માટે કરવું જોઈએ। મને ખૂબ આનંદ થયો કે મને પોતાને થોડીક શંકા હતી કે ભાઈ નવરાત્રીનો સમય છે, રજાનો દિવસ છે, સવારનો સમય છે, એટલે આ બધા વચ્ચે સયાજીરાવ નાટ્યગૃહ જેવું મોટો હોલ કેવી રીતે ભરાય, પણ વડોદરાવાસીઓએ હોલ આખો ઓલમોસ્ટ છલકાવી દીધો, એટલી મોટી સંખ્યામાં સ્વયંભૂ રીતે હાજર રહ્યા, એટલે એ રતન તાતાની લેગસીને પણ સલામ છે અને સયાજીરાવની લેગસીને પણ સલામ છે। થોડા દિવસ પહેલા જ આ દેશે એક ખૂબ જ અનમોલ રતન ગુમાવ્યું। આપણા મહાન ઉદ્યોગપતિ કરતા પણ આપણે કહી શકાય કે સમાજ શ્રેષ્ઠી એવા રતન ટાટાજીનું દુઃખદ અવસાન થયું અને સમગ્ર દેશ એમણે એક અઘોષિત ભારત રત્ન જેમણે જાહેર કર્યો, અને વડોદરા પણ હંમેશા રતન ટાટા માટે ખૂબ જ વાલ રાખ્યો છે અને વડોદરાની અંદર તમામ વડોદરા નાગરિકોએ પણ રતન તાતાજીને સોશિયલ મીડિયાના માધ્યમથી શુભેચ્છાઓ શ્રદ્ધાંજલિ તો આપી જ હતી, પરંતુ આપણા વડોદરાના શ્રેષ્ઠી અને મા શક્તિ ગરબાના આયોજક એવા જયેશભાઈ ઠક્કર દ્વારા આપણા રતન ટાટાજીને પ્રેરણાંજલિનો એક કાર્યક્રમ કે એના જીવન મૂલ્યોથી આપણે વડોદરાનો નાગરિક શું શીખી શકે એ માટેનો એક સુંદર મજાનો એવું કહી શકાય કે ગુજરાતનો આવો એકમાત્ર કાર્યક્રમ હતો જેની અંદર સમગ્ર વડોદરા આજે ઉમટી પડ્યું હતું। સર સયાજીરાવ નગરગૃહ ખાતે યોજાયેલ આ કાર્યક્રમમાં આપણા ભાઈ જયેશભાઈ ઠક્કર અને આરતીબેન ઠક્કર દ્વારા આયોજિત આ કાર્યક્રમની અંદર મોટી સંખ્યામાં વડોદરાવાસી રતન ટાટા જેવી અદભુત વ્યક્તિ, ભારત દેશના ઉદ્યોગપતિ જેમને વિશ્વમાં પૈસા કમાણે તો સૌ કોઈ નામ કરે, પણ હ્યુમિનિટી માટે એક પ્રાણી પ્રેમ એમનો અને દરેક નાનાથી મોટા માટે પ્રેરણા મૂર્તિ હતા, જેમના માટે જ્યારે એમના આ દુઃખદ અવસાનના સમાચાર સાંભળ્યા તો મને મનમાંથી કે હું શું કરી શકું, હું એક નાનો માણસ છું, તો મને એમ થયું કે વડોદરા શહેરની જનતા માટે પ્રેરણાંજલિ નામ આપી મેં કે વડોદરા શહેરની સ્ટાર્ટઅપને પ્રજાને પ્રેરણા મળે, પ્રેરણા માટે એમને એમના આત્માના શાંતિ અર્થે એક આ પ્રેરણાંજલિની આપણે જયભાઈ વસાવડા ઉમદા વક્તા છે અને એમનાથી વિશેષ કોઈ બોલી જ ના શકે રતન ટાટા વિશે, એટલે એમને મેં ખાસ આમંત્રણ આપ્યું અને જય વસાવડાએ સ્વીકારીને 24 કલાકમાં આવી ગયા, મારા માટે બહુ મોટી વાત છે અને જયભાઈ વસાવડાનો ખૂબ ખૂબ આભારી છું। ગુજરાત કે વડોદરા મેં દશેરા કી શામ પોલો ગ્રાઉન્ડ મેં ઉત્તર ભારતીય સાંસ્કૃતિક સંઘ દ્વારા રામલીલા ઓર રાવણ દહન કા આયોજન કિયા ગયા। વડોદરા કે પોલો ગ્રાઉન્ડ પર દશેરા કે દિન રાત 12 બજે રાવણ દહન કિયા જાતા હૈ। ઇસ વર્ષ ભી ઉત્તર ભારતીય સાંસ્કૃતિક સંઘ દ્વારા રામલીલા ઓર રાવણ દહન કા કાર્યક્રમ આયોજિત કિયા ગયા, જિસે દેખને કે લિયે બડી સંખ્યા મેં લોગ પોલો ગ્રાઉન્ડ પહોંચે। રામલીલા ઓર રાવણ દહન કે કાર્યક્રમ મેં બડી સંખ્યા મેં લોગો ને શામિલ હોકર રામાયણ કે પ્રસંગો કા આનંદ લિયા। ઇસ વર્ષ બરસાતી માહોલ કે બીચ ભી રાવણ મેઘનાથ ઓર કુંભકર્ણ કે પુતલોં કો જલાકર રાવણ દહન કિયા ગયા ઓર બુરાઈ પર અચ્છાઈ કી જીત કે પ્રતીક રૂપી વિજયદશમી કા પર્વ મનાયા ગયા।
मध्य प्रदेश के मंदसौर में रावण दहन के बजाय रावण वध की अनोखी परंपरा है, जहां रावण वध से पहले रावण के नाक पर मुक्का मारकर उसका घमंड तोड़ा जाता है। मध्य प्रदेश के मंदसौर से 18 किलोमीटर दूर धमनार गांव है, जहां दशहरा उत्सव बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। यहां का दशहरा उत्सव दिवाली से भी ज्यादा धूमधाम वाला होता है। यहां सीमेंट से बने रावण के पुतले का दहन नहीं होता, बल्कि रावण का वध किया जाता है। ग्रामीण मिलकर ग्राम और रावण की अलग अलग टोलियां बनाते हैं। एक टोली राम की सेना कहलाती है तो दूसरी टोली रावण की सेना। फिर शुरू होता है राम और रावण की सेना का युद्ध। युद्ध में राम की सेना रावण की प्रतिमा के ऊपर रावण का संहार करने के लिए चढ़ाई करती है और रावण की सेना राम की सेना को रोकने का हर संभव प्रयास करती है। दोनों के बीच जमकर युद्ध होता है। बांस से बनी जलती हुई टोकरियों को एक दूसरे के ऊपर फेंका जाता है। इसके बाद शुरू होती है रावण के ऊपर चढ़ाई। यहाँ भी दोनों दल एक दूसरे को रोकते हैं। युद्ध के अंत में राम की सेना का एक व्यक्ति रावण के ऊपर चढ़कर रावण के नाक पर मुक्का मारता है और यही होता है रावण का वध। नाक पर मुक्का मारने का अर्थ होता है रावण के अहंकार को तोड़ना। इस विजयादशमी पर भी गांव में चली आ रही इस परंपरा का निर्वहन हुआ और उत्साह के साथ दशहरा पर्व मनाया गया। ये बहुत पहले से चला आ रही परंपरा। हम भी छोटे छोटे थे, हमको ही मालूम नहीं कि कब से। पहले मिट्टी का रावण बनाते थे और जिसके बाद में फिर पक्का रावण बनाए, वो हर साल बनाना पड़ता मिट्टी में। और इस समय में कभी कभी बारिश भी होती है तो बड़ी परेशानी आती थी, तो उसके बाद पक्का बनाया और ये अभी तक चल ही रहा है। ये क्या है कि गाँव वाले दशहरा समिति और ग्राम पंचायत दोनों के तत्वाधान में ये कार्यक्रम होता है। गाँव से चंदा करते हैं, सभी हिंदू मुसलमान सभी इसमें चंदा देते हैं। मुसलमानों के लिए अच्छी के ये गांव की परंपरा है। वहीं मध्य प्रदेश के मंदसौर में दशहरा के दूसरे दिन भी उत्साह के साथ उत्सव मनाया गया। यहां श्री राम के लंका विजय और वनवास के बाद अयोध्या लौटने की खुशी में जश्न मनाया जाता है। दरअसल मंदसौर के नाहरगढ़ नगर में विजय एकादशी मनाने की परंपरा है। हर साल की तरह इस साल भी गोस्वामी परिवार के सहयोग से नगर में देर रात तक आकर्षक झांकियां निकाली गईं। नगर के नानकिया बाग हनुमान मंदिर से शुरू होने वाला ये चल समारोह देर रात तक नगर में भ्रमण करता है। झांकियों के चल समारोह में अखाड़ा कलाकारों ने भी करतब दिखाए। विभिन्न प्रकार की झिलमिलाती झांकियों को देखने बड़ी संख्या में लोग भी मौके पर पहुंचे। विजय एकादशी का जो पर्व मनाया जाता है सदियों से और परंपरा केवल पूरे मध्य प्रदेश में नारगढ़ी ऐसा गाँव है जहाँ दशहरे के दूसरे दिन विजय एकादशी के रूप में मनाया जाता है और यहाँ भव्य झांकियाँ निकलती हैं। और इसको बड़े मतलब राम जी के अभिषेक के बाद जो पर्व मनाया जाता है उसके लिए ये इस दिन को चुना गया है कि विजय एकादशी है। और विजय एकादशी पे झांकियाँ निकलती हैं, जुलूस निकलते हैं, अखाड़ा निकलता है और पूरे गाँव में जश्न का माहौल रहता है और श्री राम जी के अभिषेक राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। सनातन धर्म हम सबको ये शिक्षा देता है कि बुराई पर हमेशा अच्छाई की जीत होती है। उसी को, उसी उत्साह को, इसी जश्न को मनाते हुए विजयदशमी के अगले दिन, विजय एकादशी के दिन यहाँ पे गांव में अनेक झांकियां निकलती हैं। लोगों में काफी उत्साह होता है। वासुदेव कुटुंबकम की हमारी जो परंपरा है कि समस्त गाँव एक संस्कृति में एकजुट होकर एक परिवार की तरह ये संस्कृति मनाते हैं, वो परंपरा लगातार चली आ रही है। 15 वर्ष से अधिक झांकियां यहाँ हो गए हैं संस्कृति को आगे निकलते हुए। दूसरे दिन नाहरगढ़ नगर है, मंदसौर जिले में आता है, जहाँ पर झांकियां निकलती थी। ये झांकियां धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही थी। शुरुआत में हम नाहरगढ़ के कुछ युवा साथियों ने एक जिम्मा उठाया कि इस परंपरा को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। इसमें नाहरगढ़ नगर के वरिष्ठ लोग जो थे, उसमें विशेषकर बाबूलाल जी सुराणा जो अब हमारे बीच नहीं है, उनका विशेष सहयोग रहा। उनके मार्गदर्शन में ही हम लोग ये झांकियां निकालते थे। इसके बाद हनुमान समिति और गांव के सभी वरिष्ठ जन इसमें सहयोग करते थे।
ठीक से साफ करो, ऊपर ऊपर से नहीं। BLDC मतलब बोरिंग लुकिंग, इसको साफ करके क्या फायदा? इतनी बेइज्जती। Switch to RR Signature Designer BLDC fans, जो बोरिंग लुकिंग नहीं, वेरी स्टाइलिश लुकिंग है। RR Signature fans, आपके काम की बात। Every New Year we take a New Year resolution. New Year resolution का मतलब होता है upgrading your life, which means upgrading your lifestyle and upgrading your living space. And that is why the best choice is Trilogy by Courtyard. Trilogy by Courtyard. Finest architecture, world-class amenities, and a great space to live. Come check it out. हमें लड़की पसंद है, कुंडली भी मिलती है भैया, काफी हॉट है। कोने कोने में हवा नहीं पहुंच रही। स्विच टू RR सिग्नेचर ब्रॉडवे फैंस विद कर्व ब्लेड्स, जो हवा पहुंचाए कोने कोने में। फीलिंग लाइक अ वाव। RR सिग्नेचर फैंस, आपके काम की बात। Welcome to Courtyard Palladium. 3 BHK large size apartments, ya tam number se grand living room with an amazing view, sath ek comfortable dining area, a perfect kitchen for your perfect family. Now 3 bedrooms lo pehla bedroom with an amazing balcony view. Sath the second bedroom which is very comfortable, very cozy and has ample of sunlight. And now for the third and the master bedroom of this house. This is so amazing. So grand and so beautiful. Best baat apartments ni ye chhe ka ya tumne mara chhe walk through balcony. So now I'll see you in the living room. Let's go. This is amazing, right? Courtyard Palladium, 3 BHK large apartments near Earth Infinity in Bhaili. Don't forget to visit.
गुजरात के सूरत में पुलिस भवन 2 का राज्य के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल के हाथों ई भूमि पूजन किया गया। सूरत पुलिस हेडक्वार्टर के प्रशिक्षण केंद्र में पुलिस भवन की नई इमारत का भूमि पूजन किया गया है। राज्य के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल के हाथों इस विकास कार्य का भूमि पूजन किया गया। इस मौके पर सूरत के पुलिस कमिश्नर डॉक्टर अनुपम सिंह गहलोत समेत के अधिकारी और पुलिस कर्मचारियों की उपस्थिति रही। 36 करोड़ रुपए की लागत से पुलिस भवन की इस इमारत का निर्माण किया जाएगा, जो आधुनिक टेक्नोलॉजी से सज्ज होगी। इस पुलिस भवन में इकोनॉमिक सेल, साइबर क्राइम सेल, महिला सेल, कॉन्फ्रेंस हॉल, ऑडिटोरियम हॉल, शस्त्र घर इत्यादि शामिल किया गया है। सूरत शहर में अभी शहर की बस्ती 82 लाख है और आने वाले समय में और भी बहुत सारे गांव सूरत शहर में पुलिस कमिश्नरेट एरिया में लाए जा रहे हैं, जिसमें लगभग बस्ती काफी बढ़ जाएगी। उसको चैलेंजेस को ध्यान में रखते हुए और हमारी प्रजा के लिए जो जितनी और भी सहूलियत हो उनको सारी सुविधाएं पुलिस की एक ही बिल्डिंग में मिले, उस आशय से आज गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री साहब नक्कर कमलों द्वारा 36 करोड़ रुपए खर्चे से एक बेसमेंट प्लस ग्राउंड फ्लोर पार्किंग के साथ 12 स्टोरी की एक पुलिस भवन 2 के नाम से एक बिल्डिंग का खाद मुहूर्त किया गया और जिसमें हमारी ट्रैफिक पुलिस की पूरी टीम रहेगी। इसके अंदर हमारी साइबर पुलिस स्टेशन और उसके साथ उनके साइबर की पूरी टीम के लिए सुविधाएं रहेगी। हमारी जो इकोनॉमिक क्राइम सेल होती है उसकी पूरी सुविधाएं रहेगी। हमारी ACP महिला विंग के लिए जितनी भी हमारी सुविधाएं होती है, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गई, महिला सेल हो गई और इसके अलावा जितनी भी यूनिट्स है वो इसमें रहेंगे। जो है इस यूनिट में ये जो पुलिस भवन बनेगा इसके अंदर अद्यतन एकदम मॉडर्न जो है हमारा जो कॉन्फ्रेंस रूम रहेंगे, ऑडिटोरियम की सुविधाएं रहेंगी, कोई मीटिंग लेना है, कोई हमारा ट्रेनिंग हो, कोई सेमिनार करना है उसके लिए भी सुविधाएं रहेंगी। तो ये 12 स्टोरी के जो पुलिस भवन 2 के नाम से ये बिल्डिंग का आज खाद मुहूर्त किया गया, इसके लिए ये टोटल बजट हमारा 36 करोड़ रुपए का बजट से ये बनेगा और आने वाले 1.5 से 2 साल के अंदर अंदर ये कम्प्लीट हो जाएगा। और ये हमारी जो अलग अलग अभी लगभग जो जगह की थोड़ा सा प्रॉब्लम होने की वजह से पब्लिक को कई बार इधर उधर जाना पड़ता है, जो है उन सारी सुविधाएं उनको सभी को यहीं पर मिलेगी। और ये पूरा 12 स्टोरी का एकदम जो डिजाइन की गई है पुलिस हाउसिंग कॉर्पोरेशन की तरफ से एकदम सारी जो लेटेस्ट सुविधाओं के साथ ये डिजाइन है और हमारे गृह मंत्री साहब के प्रयासों से ये 12 स्टोरी की बिल्डिंग जो मंजूर हुई है। तो हम आज जो सूरत शहर पुलिस परिवार की तरफ से हमारे माननीय मुख्यमंत्री साहब को और गृह राज्य मंत्री साहब को खूब खूब आभार व्यक्त। हमें गुजरात पुलिस के लिए पहली बार ये गौरव की बात है कि हमें 12 स्टोरी की कोई भी जगह बिल्डिंग पहली बार ये बन रही है और ये काफी अच्छी बिल्डिंग बनेगी और जिसके अंदर हमारी प्रजा को इन सारे कामों के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस एक ही जगह आएंगे वहां पर इनका सारा काम हो जाए। ये पूरी जो पूरी बिल्डिंग रहेगी अद्यतन जो जितना भी टेक्नोलॉजी है, CCTV, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सब पे कवर रहेगा और चूंकि ट्रैफिक हो गया, साइबर की पूरी टीम हो गई, तो पूरी हमारी टेक्नोलॉजी की जो पूरी टीम है, ये मुख्य जो पुलिस कमिश्नर या ऑफिस है उसके अलावा ये बिल्डिंग जो रहेगी यहाँ पे पूरा जो लेटेस्ट हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर टेक्नोलॉजी इसी बिल्डिंग में पूरी समावेश किया जाएगा। गुजरात के अहमदाबाद में शॉपिंग फेस्टिवल और आदि महोत्सव का शुभारंभ हुआ है। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल के हाथों अहमदाबाद शॉपिंग फेस्टिवल का भव्य शुभारंभ हुआ है। आतिशबाजी और सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ 12 अक्टूबर से 14 जनवरी 2025 तक इस शॉपिंग फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने आसमान में गुब्बारे उड़ाकर फेस्टिवल का प्रारंभ कराया। साथ ही मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने विभिन्न स्टॉल का दौरा करते हुए साड़ी और अक्की की खरीदारी की। इस मौके पर मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल टेबल टेनिस खेलते हुए भी देखे गए। विदेश में आयोजित होने वाले शॉपिंग फेस्टिवल की तर्ज पर यह आयोजन किया गया है। शॉपिंग फेस्टिवल का आयोजन 4 मुख्य शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट सिंधु भवन रोड, CG रोड, निकोल मॉडल स्ट्रीट, कांकरिया रामबाग रोड के साथ साथ
साबरमती रिवर फ्रंट, मानिक चौक, लॉ गार्डन, गुर्जरी बाजार, साइंस सिटी, वस्त्रापुर, प्रहलाद नगर रोड, शॉपिंग मॉल समेत 14 हॉटस्पॉट नियमित किए गए हैं। लास्ट 13 साल से मैं मेहंदी कर रही हूँ। इस बार मैंने यहाँ पर अहमदाबाद शॉपिंग सेंटर के अंदर मैंने अपना योगदान दिया है। मुझे यहाँ बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पे आज गेस्ट के तरीके मुख्यमंत्री आए थे, हमें बहुत ही अच्छा लगा। थैंक यू। दूसरों की मेहंदी से डिफरेंट है मेरा पोर्ट्रेट। मैं किसी का भी मेहंदी के अंदर पोर्ट्रेट कर सकती हूँ, फिगर्स कर सकती हूँ, कोई भी स्केच हो मैं वो लाइव कर सकती हूँ। मैं बांधनी टाइन डाई का कारीगर हूँ। मुझे 2009 में नेशनल अवार्ड भी मिला हुआ है। मैं कच्छ भुज गुजरात। और आपने ये स्टॉल लगाया, किस चीज का स्टॉल लगाया? ये बांधनी टाइन डाई बंदेज का साड़ी दुपट्टा ड्रेस मटेरियल। इसमें विशेषता क्या है? हाँ, ये हमारा कलर है ना, थोड़ा फास्ट रहता है, पक्के रहेंगे कलर, कच्छ के कलर। और स्पेशली हम तो खास पक्के कलर ही बना दें। हाँ, एक तो हमको ये प्लेटफॉर्म मिला है इस मेले के वजह से, और दूसरी हमारी कला और हमारा पहनावा, हमारा बांधनी, ये सब डिस्प्ले करने का मौका भी मिला है। गुजरात के अहमदाबाद हाट में आदि महोत्सव केंद्रीय मंत्री दुर्गादास उइके, आदि जाति विकास मंत्री कुबेर डिंडोर की उपस्थिति में किया गया। जनजातीय कार्य मंत्रालय और ट्राइबल कोऑपरेटिव मार्केटिंग डेवलपमेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया के संयुक्त तत्वाधान से ये आदि महोत्सव आयोजित किया गया है, जिसका आशय वोकल फॉर लोकल अभियान को तेजी देने का है। आदि महोत्सव में पूरे देश के कारीगरों के हाथों से बनी हुई हस्तकला की वस्तुओं की बिक्री और प्रदर्शनी आयोजित की गई है, जो 22 अक्टूबर तक अहमदाबाद में जारी है। वो लाख जो हमारे राजस्थान में महिला लाख की चूड़ियां पहनते हैं, मैं उसी लाख को गैस चूल्हे पर पिघलाकर मोल्ड करके फिर पेंटिंग तैयार करती हूँ। ये मेरा अपना खुद का आइडिया है और मैंने इसको अपना कॉपीराइट भी करवा लिया। इसको मैं गैस चूल्हे पर पिघलाती हूँ पहले, फिर पेंटिंग तैयार करती हूँ, फिर उसके बाद कैनवास लेती हूँ, पेंटिंग के हिसाब से कैनवास के पीछे एक्रेलिक कलर करती हूँ, फिर उसके बाद उसको चिपका कर फिर मार्केट में ले जाती हूँ, उसको फ्रेम करवाती हूँ, फिर पेंटिंग तैयार। आज हमारे गुजरात प्रांत में वस्त्रापुर, हमारा जो हाट बाजार है, वहाँ आदि महोत्सव का आज उसका शुभारंभ हो रहा है। जनजातीय उद्यमिता, शिल्प, संस्कृति, व्यंजन और वाणिज्य का उत्सव हमारे जनजातीय कार्य मंत्रालय, भारत सरकार और ट्राइफेड और गुजरात सरकार के संयुक्त तत्वाधान में आज उसको खुला रखने के लिए हमारे राज्य मंत्री श्री दुर्गादास उइके जी यहाँ पधारे थे। हमारे ट्राइफेड के चेयरमैन रामसिंह राठवा जी और सभी हमारे पदाधिकारी और ट्राइफेड के सभी कर्मचारी, बंधु भगिनी, मीडिया के मित्रों और नगरजन सब मिलकर आज उसको खुला रखा है। मोदी साहब का जो सूत्र है वोकल फॉर लोकल, उसको सार्थक करने के लिए ये सब प्रयास से ये पिछले 10 सालों में आदिवासी समाज की जो संस्कृति थी, कला थी, वो शिल्प, संस्कृति और उद्यमिता, जो हमारे साहसिक जो लोग जो काम करते थे हैंडीक्राफ्ट के माध्यम से अपनी चीज वस्तुओं को, उसकी बिक्री नहीं हो रही थी, लेकिन ट्राइफेड के माध्यम से मोदी साहब ने ये प्लेटफॉर्म देने का जो कार्यक्रम किया। भारतवर्ष और जनजाति समाज का सौभाग्य है कि 2014 के बाद में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल प्रेरक नेतृत्व में जनजाति समाज को गौरवशाली अतीत से, इतिहास से, आस्था श्रद्धा के केंद्रों से और हमारे महापुरुषों से और हमारे गौरवशाली क्षणों में उनको एक बार फिर से पुनरावलोकन करने के साथ हमको आगे आने का सौभाग्य मिला है। आज के इस आदि महोत्सव कार्यक्रम के माध्यम से जनजाति समाज के जो कारीगर हैं, हस्तशिल्पी हैं और विविध प्रकार की कलाओं में सिद्धि के शिखर पे जो गांवों में बिखरे हुए थे, उनकी कला को, उनकी प्रतिभा को पहचान कर और उनको यशस्वी प्रधानमंत्री जी के कुशल प्रेरक नेतृत्व में और जनजाति मंत्रालय और ट्राइफेड के माध्यम से एक मंच उनको व्यवसायिक तरीके से उनकी प्रतिभा को प्रदर्शित करने और आर्थिक रूप से समृद्ध करने के निमित्त आज का आयोजन है।